तो हाँ जी मित्रों, तो अभी तक हम लोगों ने सीखा था कैसे हम लोग अपने मुंह से सीटी और उल्लू की आवाज़ निकाल सकते हैं, लेकिन आज हम लोग सीखने वाले हैं कि कैसे हम अपने मुंह से वाटर ड्रॉप साउंड निकाल पाएंगे। जिसके लिए हमें करना कुछ नहीं है, सिर्फ अपने मुंह से फूंक मारते हुए अपने गालों पर टैप करना है। क्यों, है ना सिंपल। और जब मैंने इसे ट्राई किया तब पता नहीं क्यों इसने काम ही नहीं किया। फटाफट से मैं YouTube पे इसका ट्यूटोरियल वीडियो सर्च करने बैठ गया और तब मुझे पता चला कि हमें फूंक नहीं मारनी बल्कि ये वर्ड बोलना है जो कि है विट, और सेम टाइम पे हमें अपने गालों पर टैप भी करना होगा और इन दोनों की परफेक्ट टाइमिंग से हमें मिलेगा वाटर ड्रॉप साउंड। बस थोड़ी बहुत प्रैक्टिस और आप लोग भी फिर मेरी तरह ऐसा साउंड कर पाओगे। क्यों, आया ना मजा। सब्सक्राइब।